अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ ASA ईटिंग शो। और आज हम लोग करने वाले हैं एक नया चैलेंज। एंड जैसे कि आपको पता होगा कि आज हमारे चैलेंज का है डे 4। सो आज रूल्स आपको पता ही होंगे कि जो भी बंदा जीतेगा आफ्टर अ मंथ 30 डेज के चैलेंज के अंदर उसको मिलेगा गिफ्ट, और जो हारेंगे उनको देना पड़ेगा गिफ्ट। सो आज हम लोग खाने वाले हैं न्यूट्रेला का एक जार है, सबको एक एक जार दिया जाएगा। लाइक इतना छोटा भी नहीं है पर इतना बड़ा भी नहीं है, बट इसके अंदर अच्छा खासा होने वाला है आई गेस। सो 180 ग्राम का है इसका नेट वेट। सो देखते हैं कौन सबसे पहले ख़त्म करता है। ये है आपका, दिस इज योर्स एंड दिस इज माइन। ये लो स्पून्स। सो नहीं, मैं बोलूँगी तब स्टार्ट होगा। लेट्स ओपन इट। आज आएगा मजा। आज भी मैं ही जीतने वाला हूँ। नहीं, आज तो मैं जीतूंगी। I just love न्यूट्रेला। खोल दिए बस अपने। जल्दी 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 जल्दी। कैसे ओपन होगा ये? Okay. चलो, let's start the challenge and 1 2 3 attack. Enjoy करने का टाइम नहीं है। तो ऐसे खत्म हो जाएगा ये तो मुझे लगा। हम लोगों को चॉकलेट बहुत पसंद है। Almost खत्म। ऑलमोस्ट। जल्दी है क्या? ये तो मेल्टी है ऑलरेडी। मजेदार। तो आयशा ने भी खत्म कर दिया। मेहमान का भी खत्म होने वाला है। मेरा भी खत्म होने वाले की। मेरा तो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया। मुझे कुछ ज़्यादा ही चॉकलेट पसंद आए थे। अब्दुर्रहमान का भी है अभी। ये पूरा साफ नहीं रहता, कोई नहीं उठेगा। अभी है अब्दुर्रहमान, आप साफ करें। मैं जीत गई। नहीं अभी ऐसे तो मेरा तो और तुमसे ज्यादा साफ है। आसमान नजर आ रहा है। नहीं ऐसे तो मैं जीत गया। अभी भी इसकी चॉकलेट के अंदर है बहुत सारा है। नहीं है अभी। नहीं है, देखो साइडों के अंदर है। नहीं है। नहीं तुम लोगों ने अभी नहीं ऐसे तो मेरा पता नहीं कब से खत्म हो गया। जब तक सही से साफ नहीं करोगे तब तक कोई नहीं जीतेगा। नहीं है कुछ भी। साइडों में चॉकलेट लगी हुई है। कहाँ है चॉकलेट? नजर आ रही है चॉकलेट? कुछ भी नहीं है, खत्म हो गया। मैं डिसाइड करूंगा ये। तुम लोग 2 नंबरी भी कर सकते हो। देखो इसके अंदर भी बहुत सारी चॉकलेट है। नहीं, अब खत्म हो गया, मैं जीत गई। इसके अंदर भी चॉकलेट। मैं जीत गई। आज के चैलेंज में जीत गई। आज का चैलेंज में जीत गई। ऐसे तो मेरा भी खत्म हो गया। आज के चैलेंज में जीत गई हूँ। ऐसे तो मेरा भी खत्म। मैं भी जीत जाती। देखिए भाई, ये है मेरा और ये सैफ का। ठीक है अब्दुर्रहमान का कुछ ज्यादा साफ लग रहा है इन लोगों से। मेरे ख्याल से मैं जीती हूँ आज रात का तो। आज का तो भाई मैं जीती हूँ, मुझे भी तो चांस मिलना चाहिए। नहीं मैं जीती। नो नहीं
आज हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कौन जीता है। हाँ, तो आज क्या ड्रॉ हो गया? आज ड्रॉ हो गया। देखते हैं, आप लोग बताएं कि कौन जीता है, तो हम लोग उस हिसाब से स्कोर को करेंगे अपडेट नेक्स्ट अपने चैलेंज में। तो मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा और दूसरों को खुश रखिएगा। आई एम